दोस्तों क्या आप 3 ऐसे जानवर के बारे में जानते हैं जो आपको मिनटों में करोड़पति बना सकता है, क्योंकि ये एनिमल्स बहुत ही रेयर हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है टोकेगेकोस लिजर्ड। इसका यूज दवा बनाने में किया जाता है जो HIV, कैंसर और एड्स जैसे बीमारियों को ठीक करता है। इस जानवर की कीमत 1 करोड़ रुपए है। नंबर 2 पे आता है स्टेज बीटल, जिसका कीमत 74 लाख रुपए है। इसके अंदर एक ऑयल पाया जाता है जो बहरे लोगों के इलाज में काम आता है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे आता है हॉर्स क्रैब, जिसका DNA ब्लू कलर का होता है। इसका यूज टॉक्सिक बैक्टीरिया के रिसर्च में किया जाता है। इसके 1 लीटर ब्लड का कीमत 50 लाख रुपए है।